So when I will say, I think registration was very used, but people are still joining. So if you, when I will say, we can start. No, you decide. आप बताइए. Maybe we then we'll prefer maybe a couple of minutes more. Maybe by four or five we can start. Yes. Because people are still joining. Sure. No problem. Thank you, sir. जे आप जब ये चालू करें तभी स्ट्रीमिंग करते हैं ना फिर. हाँ सर. ठीक. Go live या जो भी होता है. हाँ सर. Go live. I'll push it once the things get started. एक मिनट, आई एम जस्ट पुटिंग गेटिंग माई थॉट्स ऑल राइट. I think now we can start because it will take informality also maybe about 5 minutes or more. By that time, for us, more people will join. Sir? Yeah, so when I'm going to start, I'll start streaming. Okay, sir. Okay. So till then, we can just have some initial formalities. Yes, sir. Okay. So good evening, friends, and a very special welcome to Manish Jainji and his team, and welcome to all our audience. No, we have been doing a lot many programs on online platform since this corona has started, and we have been so far quite successful, and now we are celebrating National Mathematics Day. This will be almost 4 days event with Professor Manish Jain. In fact, it's an opportunity for us. So first I will request or invite our director Sundar Chaudhary ji to come on the screen and say a few words, then we'll start introduction and other parts. Over to you, sir. Namaskar. On behalf of Nehru Science Center, I extend my warm welcome to all of you. As a tribute to the great mathematician Srinivas Ramanujam, India celebrates his birthday on 22nd December as National Mathematics Day. On this occasion, Nehru Science Center Mumbai is organizing this year programs and activities for students, teachers, and general visitors from 21st to 24th December 2021. The programs are catalyzed and supported by National Council for Science and Technology Communication, NCSTC, Department of Science and Technology, Government of India, and Rajiv Gandhi Science and Technology Commission, Government of Maharashtra. As a part of this 4 day long celebration of the National Mathematics Day, today we have with us for the online lecture Professor Manish Jain, Associate Teaching Professor, IIT Gandhinagar. Professor Jain is a YouTube sensation in this field. In fact, it is our Secretary of the Ministry of Culture, Government of India, who has reverentially referred his name. Recording in progress. Yes, sir, continue, please.
Today, he will deliver an online lecture on the topic, Come Fall in Love with Math. So, dear students, teachers and other interested participants, hope you have already logged on to today's program and must be waiting with a bated breath to listen to Professor Jain. Before we proceed to request Professor Jain to begin with his session, I request my colleague, Mr. Umesh Kumar, his curator G and head of education department of Nehru Science Center, Mumbai, to introduce Professor Jain to the audience. Thank you, Professor Jain. Thank you all. Thank you, sir. It's a privilege. In fact, those who are on YouTube, science students or math students, and those who are on social media platform, I don't think they need any introduction for Professor Manish Jain. In fact, I myself have been following him and listened to many of his lectures. In fact, it was just a coincidence that when we were celebrating, I came across this talk and I requested Professor Manish Jain that can you do this favor to us for our audience? And he immediately, I think within 15 or 20 minutes, he said, I will be more than happy to accept this and do it for you. And sometime we'll come to Nehru Science Center also for a live workshop since Corona has put that restriction. So, but still it's a privilege for me to introduce Professor Manish Jain. In fact, he spends most of his time investigating the science behind simple toys and is passionate about sharing his insights and excitement with people. He's associate teaching professor at Center for Creative Learning, a lab in IIT Gandhinagar. His goal is to create and foster makers who can take innovation to the next level. Towards this goal, CCL designs and offers learning experiences built around STEM, which stands for science, technology, engineering, and mathematics, twice, and hands-on activities. The ultimate goal is to bring back the gleam in the eyes of students and teachers, who are mainly the audience today. Before founding CCL, Professor Manish has worked at IUCA's Science Center in Pune with Padma Shri Arvind Gupta, a well-known name, so far as toys and toys from trash and so many things. In his previous avatar, he spent 19 years in the area of chip design at Synopsys, Bangalore and Mountain View, serving as a director of R&D and science leading low power simulation efforts, where he has 5 US patents too. Manishji has a bachelor's degree in electrical engineering from IIT Kanpur in the year 1993 and has also finished a few courses at Stanford University. In fact, with him, we have with us Mr. Jay Thakkar also, who himself is also from IIT Kharagpur. And after serving and found that that's not perhaps a PhD and other thing, his cup of tea, and joined Professor Manish Jain at CCL. So both of them, we are thankful to you. And now, without taking any further minute, I will request Professor Manish to take over and start this wonderful lecture. Come and fall in love with math. Over to you, sir. So I'll just ask the Umesh ji to spotlight kar denge, to yahi se sab cheez dikha sakte hain. So if, all right, great. So I think spotlight has been done. Thank you so much. It is a pleasure. Bahut bahut dhanyawad Umesh ji. आपने मुझे बुलाया है और बहुत सारी बातें कह दी. YouTube सेंसेशन और मालूम नहीं क्या क्या, मुझे मालूम नहीं ऐसा सब है कि नहीं. हाँ, कुछ सब पहले हमने एक प्रोग्राम करा था, वो 30-30 आपको पीछे दिखाई दे रहा है और उसके बहाने कुछ लोगों ने देखा. हम चाहते हैं कि और भी लोग देखें, पर क्या है, भारत में सिर्फ बॉलीवुड देखा जाता है क्योंकि आप लोग बॉम्बे से हैं या क्रिकेट देखते हैं. दो ही चीज़ें चलती हैं भारत में, या तो क्रिकेट चलता है या बॉलीवुड चलता है. कल्पना करिए आपके यहाँ कोई बहुत बड़ा फंक्शन होने वाला है और उमेश जी के मोहल्ले में, मुझे मालूम नहीं आप कहाँ रहते हैं, बट जहाँ भी रहते हो, डोंबिवली, थाने, और जो भी, सर मैं वर्ली में हूँ, सेंटर में, वर्ली में रहते हैं, और आपको कहीं पर ना सम्मान देना है किसी को और आपको किसी महान हस्ती को बुलाना है, आपके पास चॉइस बुलाएंगे, कैटरीना कैफ को बुलाएंगे या एक मनीष जैन को बुलाएंगे या उमेश जी को, किसको बुलाएंगे? तो बहुत ही उत्तर बहुत ही क्लियर है.
एंड आई थिंक समवेयर वी हैव टू सॉर्ट ऑफ, ये थोड़ा सा थोड़ी सी जोक भी है लेकिन कहीं ना कहीं सत्य भी है. मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हमें पढ़ाई को उस नजरिए से नहीं देखना पड़ेगा, हमको शिक्षा और मैथमेटिक्स और सब्जेक्ट्स को भी उतने ही इंटरेस्ट के साथ देखना पड़ेगा, तब कहीं ना कहीं ये अगली बार आपके यहाँ अगर कोई फंक्शन हो तो आप बोले नहीं यार ये उमेश जो है ना नेहरू साइंस सेंटर वाले उनको बुलाते हैं वो बढ़िया आदमी है. सो आई थिंक दैट इज वॉट इज माई बेंच मार्क, दैट इज वॉट आई एम लुकिंग फॉर, एंड दैट वेन दैट हैपन्स इन आर कंट्री इन आर सोसाइटी इन आर स्टेट इज वेन आई बिलीव you know real things in happen. I'm hoping someday during my lifetime that happens, even if not that's okay, that is who we are. But anyways, thank you so much for calling me here. और मुझे मालूम नहीं मैं किस भाषा में बोलूं, मैं हिंदी और अंग्रेजी दो भाषाएं जानता हूं और बीच बीच में यू नो मिक्सचर होता रहेगा. ज्यादातर मुझे लगता है मैं अपनी हिंदी में ही बात कह पाऊंगा क्योंकि मन की बात कहनी है तो हिंदी में ही करनी चाहिए, दिल की बात करनी है तो अगर आपको मान लीजिए किसी के ऊपर बहुत ज्यादा यू नो अंदर से कुछ भड़ास निकालनी है, वो कह रहे हैं कि संडे के दिन, आज संडे मंगलवार के दिन बच्चे एकदम सर्दियों में अपना बैठे हुए और ये क्या मैसेज आ गया कि आप बैठकर ये भाषण सुनिए और बच्चे बहुत बोर हो रहे हैं. तो आपको अगर गुस्सा करना है तो क्या करिएगा, अंग्रेजी में करिएगा गुस्सा तो मजा नहीं आएगा, हिंदी में करिएगा तो बड़ा मजा आएगा. एंड आई थिंक समवेयर दैट इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू सॉर्ट ऑफ व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दैट अगर मैं हिंदी में ही बात करने की कोशिश करूंगा और आपको किसी में से भी लगे क्योंकि आप जूम में हैं तो आप मैसेज टाइप कर दीजिए, उमेश जी हैं जय हैं वो हमें बता देंगे एंड आई विल ट्राई टू सॉर्ट ऑफ यू नो ट्रांसलेट माय वर्ड्स इन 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 द अदर लैंग्वेज इंग्लिश. सो एक सेकंड में बस अपना ये कीबोर्ड ठीक से रख देता हूँ व्यवस्थित, नहीं तो कुछ चीज़ें हमारी टेबल बहुत भर जाती है गिवन दैट इतनी सारी ये चीज़ें दिखानी है. ठीक चलिए बहुत बढ़िया. So again, thank you so much for calling me. It would have been a pleasure, like I said, to come and visit Bombay and you know interact with you at in real with Nehru Science at Nehru Science Center. हो नहीं पाया तो online ही सही. So thank you so much for all of you. 174 लोग जो यहाँ पर देख रहे हैं. Thank you so much. जाने के पहले सबसे पहले एक सवाल आप लोगों से, आप लोग सभी जा सकते हैं. और ये मैं आपको scene change करके भी दिखा देता हूँ. अरे ये दिख नहीं रहा है. एक सेकेंड आइटम पोस्ट. हाँ आपकी स्क्रीन पर शायद ये आ गया हो सवाल और इस सवाल के उत्तर देने के लिए आप इस वेबसाइट पर भी जा सकते हैं. ये जो ऊपर लिखी है itempool.com/live व्हाट इज, अरे ये गलत वाला सवाल आ गया भाई, हम तो वो उसमें चेंज करे थे, इसमें गणित डाला था. इसको चेंज करें क्या, आई डोंट नो व्हाई आई थॉट आई सेव्ड इट. एक सेकेंड रुकिए मैं ठीक सा सवाल डालता हूँ ताकि आप लोगों के पास सही सवाल पहुंचे. हाँ अब आ गया होगा शायद आपके पास. चलिए बहुत बढ़िया. आई अगर आपके पास ये सवाल आपकी स्क्रीन पर आपको शायद यहाँ लाइव दिखाई दे रहा है. व्हाट इज योर रिलेशनशिप स्टेटस विद मैथमेटिक्स, लव मैरिज, आई लव पढ़ाई, फोर्स मैरिज, अरेंज मैरिज, पेरेंट्स फोर्स मी टू स्टडी मैथमेटिक्स, मैरिज फॉर मनी, मुझे तो पैसे वाली नौकरी चाहिए, या अरेंज मैरिज आफ्टर दिस टॉक लव मैरिज डिवोर्स गेटिंग आउट इट सेल्फ. तो कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है और ये सवाल आपसे इसीलिए हम पूछ रहे हैं ताकि आप लोग अपने अपने मन की व्यथा हम लोगों को बता पाए. द आइडिया इज ऑफ कोर्स दिस इज हाफ इन जेस्ट बट आई थिंक समवेयर इट टेल्स अस द रियलिटी. मुझे लगता है कहीं ना कहीं गणित को सिर्फ फॉर्मूलेशन से जोड़ दिया गया है और कहीं ना कहीं उसकी जो सबसे रुचिकर सबसे मजेदार सबसे इंटरेस्टिंग चीजें होती हैं वो गायब हो जाती हैं. उनके बारे में ना हमारे शिक्षक चर्चा करते ना हमारे अनफॉर्चुनेटली हमारे जो म्यूजियम्स हैं या साइंस सेंटर्स हैं उधर भी इन रुचिकर चीजों के बारे में चर्चा नहीं होती. एंड आई विश हमारी क्लासरूम्स हमारे टीचिंग हमारे करिकुलम अगर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो जाए जहां तक वो बात पहुंचती है वो एक अलग ही खेल है. एंड आई होप एंड यू नो विद दिस टॉक यू विल रियलाइज दैट दैट इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू. टू बिगिन विद लेट मी स्टार्ट विद दिस सिंपल
यू नो एक्टिविटी, बहुत ही सुंदर चीज है। मैं आपको ये दिखाना चाहता हूं कि किस तरह से साधारण चीजों से गणित के बारे में, और मैं मुझे बहुत सारी चीजें लग रहा है कि बतानी है, पता नहीं किस किस फॉर्म में बताएंगे, बट अगर मैं दो चार अगर याद ना रहे तो जय आप याद दिला सकते हैं। तो आई ऑल्सो वॉन्ट टू सॉर्ट ऑफ इन दिस टॉक टॉक अबाउट सम पीपल हु हैव रियली इंस्पायर्ड अस, वो लोग जिन लोगों ने हमको इस चीज को करने के लिए या इस काम को करने के लिए या इस दिशा में चलने के लिए प्रेरित करा, उन उन लोगों के बारे में भी मैं कुछ चर्चा करना चाहूंगा और उनकी कुछ किताबों के बारे में आपको बताने की कोशिश करूंगा। आप लोग भी पढ़ें और आपको भी उतना ही मजा आए। अगर 50 साल, ऑलमोस्ट मैं 50 साल का होने वाला हूँ, अगर मेरे जैसे 50 साल वाले के उम्र को वाले उम्र के एक अधेड़ आदमी को अगर गणित से प्यार हो सकता है तो आप लोग तो यंग बच्चे मिल रहे हैं। द ओनली रीजन आई थिंक वी डोंट फॉल इन लव इज बिकॉज वी आर सर्विंग यू खिचड़ी ऑफ मैथमेटिक्स। और रामानुजम खुद बहुत कम उम्र में उनका देहांत हो गया। आई डोंट नो आप में से कितने लोगों ने वो फिल्म देखी है, अगर नहीं देखी है तो देख सकते हैं, या उनकी किताब जो किताब है जिसके बेस पर ये फिल्म आई थी। 32 साल की उम्र थी जब हम इंग्लैंड से वापस आए, तो फिर बिकॉज ऑफ द होल क्लाइमेट चेंज, आई मीन वहां का बहुत ठंडा वातावरण है, वो वेजिटेरियन थे, खाने में बहुत दिक्कत होती थी, अकेले थे, और जब वापस आए तो स्वास्थ्य ने साथ नहीं दिया और बहुत कम उम्र में उनका देहांत हो गया। लेकिन उस कम उम्र में भी इतनी रुचिकर चीजें जो करके गए, आज भी लोग उनते कितने ही उनकी जो वो किताब है द लॉस्ट बुक ऑफ मैथमेटिक्स है, कितने सारे लोग अभी भी उसमें अपनी PhDs करते हैं और समझ भी नहीं पाते कि वो फॉर्मूले आए तो आए कहां से, और मैं आपको वो दिखाऊंगा। और गणित कहीं ना कहीं जहां तक हमें लगता है कि सिर्फ फॉर्मूले जैसी एक चीज जो हो जाती है, वहां से वो हम बात अपनी अलग करना चाहते हैं। हम कहते हैं कि यार इतनी रुचिकर चीज है, आप कैसे कह सकते हैं कि आपको अच्छा नहीं लगता है या मुश्किल है या रात को रटना पड़ता है गणित के फॉर्मूले। एंड आई थिंक समवेयर अगर ऐसी स्थिति है तो मुझे लगता है आपको वो खिचड़ी ही खिलाई जा रही है। कोशिश करिए, कल्पना करिए, 3 दिन तक अगर आपको कोई बोले, जितने भी बच्चे यहाँ पर देख रहे हैं आप करके देखिए, आपको मान लो कल को कोई बोले, ये नेहरू साइंस सेंटर से ईमेल आ जाए कि भैया ये जितना साइंस डे चल रहा है 3 दिन तक, ये 3 दिन तक आप खिचड़ी खाएंगे, उबली हुई दाल, उबले हुए चावल, नमक नहीं है, ये साइंस सेंटर से एक मैसेज आ गया, सब लोग ये जो भी स्क्रीन में बैठे हैं ना, सब लोग खिचड़ी खाएंगे। क्या होगा, सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम खिचड़ी, उबली हुई दाल, उबले हुए चावल, पहले दिन खा लिया किसी तरह से खा लिया, दूसरे दिन फिर से सुबह दोपहर शाम खिचड़ी, और उसमें साइड में कुछ नहीं है, उसमें आपने सोचा कि हम पकौड़ी रख ले, समोसे रख ले, अचार रख ले, कुछ नहीं, नथिंग, सुबह दोपहर शाम, तीसरे दिन फिर से खिचड़ी। सोचिए चौथे दिन अगर आपको खिचड़ी दिखाई भी दे गई तो क्या होगा, सारी जो कुछ है बाहर निकल जाएगा, वो इसलिए कि सिर्फ खिचड़ी खा रहे हैं। अब इसी खिचड़ी के साथ कल्पना करिए आपके साथ थोड़ी सी अचार, थोड़ी सी पकौड़ियां, थोड़ा सा ढोकला, जलेबी, फाफड़ा, खाकड़ा, ये सारी चीजें अगर आ जाए तो सोचिए क्या खाने में मजा आएगा, अब आपको खिचड़ी में मस्त मजा आएगा। दैट इज वॉट आई थिंक मैथमेटिक्स इज ऑल्सो, आई थिंक फॉर्मुलाज आर इंपॉर्टेंट, ऑल ऑफ दिस, बट सो आर द मोस्ट इंटरेस्टिंग थिंग्स अबाउट मैथमेटिक्स विच आर नेवर टॉक्ड अबाउट, एंड दैट इज वॉट आई एम गोना शो यू, दैट मैथमेटिक्स कैन बी इनहेरेंटली ब्यूटिफुल, सुंदर है, सुंदर, मजा आ जाता है जब ऐसी सुंदर गणित की रोचक कहानी, तो मजा आ जाता है, और फिर अपने आप वो फॉर्मूले अपने आप रट जाते हैं, हमें रटने की जरूरत नहीं पड़ती, अपने आप याद रह जाते हैं, 4/3π³, 4/3π³ अपने आप रट जाएगा, वो इसलिए क्योंकि अब मजा आना चालू हो गया। और मजा कैसे आएगा, ये सब जलेबी, ये सब ढोकला, ये सब गणित का, गणित की जलेबी खा से ये मजा जब आएगा तब। चलिए मैं आपको एक छोटी सी ये चीज दिखाता हूं और उसके बाद यू नो यू कैन सॉर्ट ऑफ सी हाउ यू नो, एंड ऑफ कोर्स बाय द वे उमेश जी, इफ देयर आर, इफ पीपल आर, इफ अगर किसी, कुछ लोगों के कुछ सवाल हैं, कुछ लोगों को यू नो दे, यू कैन राइट योर क्वेश्चंस, and you know if we have answers of, we will try to see if we have answers and sure, I will try to sort of you know do that. mere haath mein ek chhota sa ye are ye galat kagaj aa gaya to iske liye peela kagaj leta hu main, ye to socha hi nahi, danger hai yaar, main ek chhota sa square kaat raha hu yahan par, ye ek square hai, ये तो इंटरेस्टिंग चीज हो गई भाई, सोचा नहीं, कैसे करेंगे, वाइट कर दें क्या, ब्लैक, ब्लैक ब्लैक, एक सेकंड, ये ठीक, ये वाला करना पड़ेगा, आई डोंट नो आप लोग समझ पा रहे हैं कि नहीं क्या हो रहा है,
अगर नहीं समझ पा रहे हैं तो मैं बता देता हूँ, वो ये रहा है कि मेरे पीछे ग्रीन स्क्रीन लगी हुई है और ग्रीन स्क्रीन में अगर ग्रीन दिखाएंगे तो ये गायब हो जाएगा, आपको कुछ नहीं दिखेगा, एंड दैट इज व्हाई दिस इज हैपनिंग. सो नाउ व्हाट आई हैव, एंड इनफैक्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है और इसके ऊपर बड़ी अच्छा विज्ञान भी हो सकता है. ये ग्रीन है, ये आपको यू नो वो दिख जाएगा, बिल्कुल पारदर्शी हो जाएगा, पारदर्शी मतलब गायब हो जाएगा. और पीला है, इसमें भी गड़बड़ हो जाएगी. बाय बाय, इट इज इंटरेस्टिंग बिकॉज येलो इज बेसिकली रेड प्लस ग्रीन. लाल और हरे को जोड़ते हैं तो पीला बन जाता है. कभी कभी और मौका मिला तो उसके ऊपर चर्चा करेंगे. खैर, तो इसलिए हमने काला वाला ले लिया, काले वाले में दिक्कत नहीं है. ठीक है, तो मैंने काले पर बेसिकली एक एरो बना दिया, आपको शायद दिखाई दे रहा हूं. एक साधारण सा कागज है, उसके ऊपर एक स्क्वायर पेपर, उसके ऊपर एक एरो बना दिया और दो कॉर्नर से उसको पकड़ लिया और पीछे से मैं धक्का मारता हूं. ठीक है, पीछे वाला भाग आगे आ गया और मैं चाहता हूं कि ये काम, ये गतिविधि आज शाम को जितने भी बच्चे, जितने भी बूढ़े, जितने भी जवान और यंग लोग जो भी देख रहे हैं, ये सब ये गतिविधि, ये एक्टिविटी करने की कोशिश करें और सब लोगों को जादू मोहित कर ले. चलिए, क्या है, दोनों तरफ मैंने एरो बना दी. अब क्या बड़ी बात है, मैंने इस इन दो कॉर्नर से पकड़ा है, अब मैं इस हाथ से पकड़ Recording in progress. ठंडे के बाद में अचानक उन्होंने बोला, आगे बोलिए तो समय लगेगा थोड़ा सा गाड़ी में वो डालने के लिए, तो अभी धीरे धीरे मेरी गाड़ी गर्म होगी. फोल्ड कर लीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है. अब फोल्ड करने के बाद मैं यहां से एक मान लीजिए सीधा काट देता हूं इसको, सीधा है ना, ऐसे. तो आप पूछेंगे भाई ठीक है, ये काट दिया इसको सीधा. ऑलराइट, तो ये सीधा कट गया. इसको खोलेंगे तो क्या होगा भाई, इसमें क्या बड़ी बात आ, कटर लिया, इसको हम टेढ़ा करके टेढ़ा काट देंगे. ठीक है, वेरी नाइस. एंड नाउ आई विल ओपन दिस, और क्या लगता है आपको क्या होगा, ये तो वेव बन गई.
ये तो जैसे मुंबई के समुद्र में वेव चलती है, ये वेव बन गई। हमने करा क्या था, एक सिलेंडर को तिरछा काट दिया और वो वेव बन गई सिलेंडर।